जय श्री राम दोस्तों। और कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सही होंगे। तो दोस्तों, हमारे जो ऋषि मुनि हुए हैं हजारों वर्ष पहले, तो दोस्तों उन्होंने पहले ज़माने में कोई हॉस्पिटल वगैरह कुछ होता नहीं था, ना अस्पताल होते थे। तो हमारी जो वनस्पति है, ये प्राकृतिक वनस्पति जो है, इन्हीं से जो दुख दर्द समस्या का समाधान होता था। तो दोस्तों आज हम आए हैं आपके सामने ये पौधा लेके। आप इस पौधे की अच्छी तरह जांच कर लीजिए। इसे मालावर नट या ग्रामीण भाषा में इसको बोलते हैं दोस्तों पियामासी। इसका उपयोग होता है दोस्तों खांसी, जुखाम, और ज़्यादातर इसका उपयोग खांसी में ही होता है दोस्तों। अगर आप इसके पत्तों को लेकर के 10-12 पत्तों को लेकर के और इनको अच्छी तरह धो करके और आप भूवर में गाड़ के अगर इसका रस निकाल कर अगर शहद के मधुमक्खी के शहद में अगर आप चाट लोगे इसके रस को, तो दोस्तों आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो, मैं गारंटी देता हूं दोस्तों, क्योंकि ये नुस्खा जो है किया कराया हुआ नुस्खा है दोस्तों, आजमाया हुआ है। मैं गारंटी देता हूं कि आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो ठीक हो जाएगी। जय श्री राम।